الهجر. خون ما بين مدي مدي ما بين خون، خون ما بين مدي مدي ما بين خون. اوپر اللہ نیچے دھرتی بیچ میں تیرا جنون. رے سلطان محنت کی ڈوری حوصلوں سے باندھی ہے، سو دس از اور گول، دس گول شوڈ آل یور ناٹ جسٹ نیڈ یور کرینک. فرسٹ تھنگ وچ یو شوڈ آلویز کیپ ان یور برین از، پہلی بات جو آپ نے ہمیشہ اپنے ذہن میں رکھنی ہے وہ ہے کوئی بھی انٹرنس ٹیسٹ، کوئی بھی انٹرنس ایگزام کبھی سلیکشن ٹیسٹ نہیں، دے ڈونٹ سلیکٹ، ریمبر دے آر ریجیکٹنگ انٹرنس. دے ڈیسائڈ ہو از ٹو بی ریجیکٹڈ. سیٹس آر لمیٹڈ، سیٹس بہت ہی کم ہے. آپ کو اس کے بارے میں بھی جانکاری ہوگی، وی ڈو ہیو گورنمنٹ سیٹس اینڈ وی ڈو ہیو پرائیویٹ کالجز. اوکے، اس میں دو طرح کے ہوں گے، ایک آل انڈیا ہوں گا اور دوسرا ول بی اسٹیٹ. اوکے، آل انڈیا کے میرٹس کافی ہائی جاتے ہیں، اسٹیٹ میرٹس اف یو ہیو اسٹیٹ ڈومیسائل یو کین گو تھرو دس تھنگ، بٹ ویری ویری امپورٹنٹ دیز آر ریجیکٹنگ ایگزامز، دے ڈیسائڈ ہو آر ٹو بی ریجیکٹڈ آؤٹ. تو آپ کو ہمیشہ یہ چیز یاد رکھنی، ارے آپ کو ہمیشہ کوشش کرنی ہے کہ آپ وہ ریجیکٹنگ لسٹ میں شامل نہ ہو. ناؤ کمنگ ٹو اور بیسک سبجیکٹس، جو اپنے سبجیکٹس، وی ہیو گاٹ فزکس، وی ہیو گاٹ کیمسٹری، وی ہیو گاٹ بایولوجی، وی ہیو گاٹ پیپل آپٹ فار پی سی ایم بی ایوری تھنگ، بٹ حال کا جو پیپر ہے اس کو دھیان میں رکھتے ہوئے ہمیشہ کانسنٹریٹ کرو کہ یو فوکس ادھر آن انجینئرنگ اور آن میڈیسن، بیکاز اگر دونوں کرنے گئے تو یو کین ناٹ گیو بیسٹ آؤٹ آف دیٹ. بہت کم بچے ہیں جو دونوں میں بہت ہائی اسکور کر سکتے ہیں، برابر، تاکہ آپ، کیونکہ میکس کرنے میں بہت زیادہ وقت لگتا ہے، اس پہ بہت زیادہ فوکس، میکس اینڈ فزکس آر لگ بھگ سیملر، یو ہیو ٹو گو تھرو آل ٹائپس آف سمس، آپ کو سارے کوشچن دیکھنے پڑتے ہیں. تو اسی لیے کانسنٹریٹ ادھر آن دس اور آن دس. فرسٹ تھنگ یو ہیو ٹو ڈیسائڈ کہ آپ کو میڈیسن میں جانا ہے یا آپ کو انجینئرنگ میں جانا ہے، پہلے سے ہی ڈیسائڈ کر لو. اگر آپ یہ کرتے ہو کہ مجھے اے بھی لینا ہے، اے بھی لینا ہے، اس میں سے جو اچھا ملے گا وہ لوں گا، تو یاد رکھو اٹس ڈیفیکلٹ، اٹس ڈیفیکلٹ، کیونکہ میرا بیک گراؤنڈ بھی ویسا ہی تھا، میں پہلے انجینئرنگ میں گیا اینڈ پھر آئی ڈیڈ ناٹ فائنڈ اٹ گڈ، آئی لیفٹ دیٹ اور پھر سے میں میڈیسن میں آیا. تو پہلے سے ہی ڈیسائڈ کر لو کہ مجھے یہی کرنا ہے، اور ڈیسائڈ اس بیسس پہ مت کرنا کہ یہ کورس بہت لمبا ہے، اس میں یہ ہے وہ ہے. ڈیسائڈ اس پہ کرنا کہ آپ کو اس چیز میں انٹرسٹ ہے یا نہیں، چاہے پھر وہ کتنا بھی لمبا ہو، اگر اس میں اگر انٹرسٹ ہے تو آپ ڈیفینیٹلی اس چیز کے اندر ایکسلنٹ اسٹیٹس حاصل کرو. ہمیشہ یاد رکھنا ویدر یو آر انٹرسٹڈ ان دیٹ فیلڈ اور ناٹ. تو یہ ہوگا، سو یو ہیو ٹو ڈیسائڈ بیفور ہینڈ. اوکے، دیٹ از ڈن. سیکنڈ امپورٹنٹ تھنگ از، یاد رکھیے، This is BVIP. Smart work is more important. And not hard work. Smart work is always more important than hard work. This is always, ye maximum hona chahiye. NEET ki strategy crack karne ke liye, you have to be very smart. Ab smartness kya honi chahiye? Smartness should be that, suppose these are the topics, these are the topics. Ab hamare andar galti kya hoti hai, jab bhi hum, most of you will be facing ki hum papers solve karte hain, we solve the papers and hamara score badhta hi nahi, hamara score constant rehta hai. Suppose someone is getting 30 out of 50, وہ بولتا ہے ٹھیک ہے، ہی ورکس ہارڈ، وہ محنت بھی کرتا ہے، اس کے باوجود اس کا سکور اٹھتا ہی رہتا ہے، پھر سے کام کرتا ہے، پھر سے اس کا سکور اٹھتا ہی رہتا ہے. تو ویئر از دا پرابلم، ویئر از دا پرابلم، پرابلم از
there are few specific chapters like ethers and जो alkyl halides वगैरह के chapter हमें बहुत अच्छे लगते हैं क्योंकि reactions are simple, easy to remember. हम बार-बार वो उसी topic के MCQs करते रहते हैं और फिर से हमें कम मार्क्स आते हैं, फिर से वही topic revision, अब मैं revise करूँगा अच्छे से और फिर से revision के वक्त भी वही topic हम देखते हैं जो हमारे already strong है. But you should focus on your weaker topics. So if you get 30 or 50, you should not focus now on this 30. You should focus on the remaining 20. So what you are supposed to do? Aap dekho, suppose wo question hai, physics ka question hai. It is on vertical circular motion. Okay? Jo aapne wrong kiya hai. To abhi phir se when you are solving the MCQs, don't go back starting the introduction to circular motion. No need to do that. Just solve this topic, vertical circular motion. You got this thing? This is very, very important. So, wo cyclotron pe aapne MCQ galat kiya hai. So, you should read that topic. So, ye smart strategy. So, smart strategy is, ye aapne brain mein fit karna. This what I am telling you now. This is smart strategy. Questions are not repeated. Questions are not repeated. But topics are repeated. Topics are, इसका मतलब हम क्या कहते हैं हमेशा, this is a fallacy. हम बार बार हार के सीखते हैं. तो हम कहते हैं कि यार लास्ट ईयर का नीट का पेपर कर लेता हूं, बस अब वही के वही पेपर में क्वेश्चंस आ जाएंगे तो मेरे को अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे, है ना. और एक दूसरा शख्स भी होता है, वो कहता है ठीक है लास्ट ईयर का पेपर उसको मिलता है, दे आर ऑल मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन, अभी तो नीट का पेपर बाहर आता है. सो ही डज दैट, लेकिन ही डज इट डिफरेंटली. रिमेंबर, विनर्स डोंट डू डिफरेंट थिंग्स, दे डू द सेम थिंग डिफरेंटली. इस सेइंग सबको पता है, लेकिन डिफरेंटली करना कैसे. दिस इज अ स्टेटमेंट. अभी सपोज आपको बायोलॉजी में एक क्वेश्चन आया, द क्वेश्चन इज विच इज अ यूनिवर्सल टोन, विच इज अ यूनिवर्सल टोन. सो व्हाट इज द आंसर. So, इधर ए, दो, तीन, चार, they give you options, A, B, O, A, B. So, first year में you get O. So, next year उन्होंने same question डाला, but then they change this option. They make it O positive, O negative. Now, what's the answer? O negative. O negative is the answer. Third year, they ask the same question. But they add Bombay blood. Now, the answer is Bombay blood. So you have to be smart enough. Questions is topic pe aa rahe the. उस टॉपिक का यू नो एवरीथिंग, एवरीथिंग व्हाट इज सी, दिस इज आरबीसी करेक्ट, ए एंटीजन इज एब्सेंट, व्हिच इज दिस ब्लड ग्रुप, ए एंटीजन इज एब्सेंट, सो बी इज प्रेजेंट करेक्ट, बोथ एंटीजन आर प्रेजेंट, that is the third antigen, H antigen, correct. If this is also absent, this is also absent, this is also absent, this is a D antigen, this is also absent, all are absent, this is Bombay, this is Bombay. So it's the best as you guys have told. So ye example, this was just an example to tell you how the trends go on. So if, so आपको क्या करना है,
You have to analyze the paper. You have to analyze the paper. Suppose this year you got question on DNA. You got question on DNA. Suppose आपको पूछा गया, what is Chargaff's rule? Fine. Now in next exam, you are supposed to read everything of this Chargaff's rule. Everything. मतलब कि मैंने कहा, adenine in DNA is 30%. What is the guanine? What is this? So you should know to calculate. Calculation based sums भी आते हैं. Okay? This was just an example. बट उन टॉपिक्स की लिस्ट बनाओ जो बार बार पूछे जाते हैं, लाइक फ्लोरल फॉर्मूला, वीवीआईपी टॉपिक फ्लोरल फॉर्मूला, रिप्रो का चैप्टर जो है रिप्रोडक्शन एंड एंडोक्राइनोलॉजी इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यू ऑलवेज गेट अ क्वेश्चन ऑन दैट, यू आर ऑलवेज एक्सपेक्टेड टू गेट क्वेश्चन ऑन हार्मोनल एंड दिस रिप्रो टॉपिक्स. सो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की एक लिस्ट तैयार करें आप. ओके, so this will solve most of the things of biology. I think you people might have read the entire NCERT of standard 11 as well as 12. Wo minimum 10 bar padh ke khatam karo and use smart strategy again. Smart strategy ye hai ki if you have analyzed the NEET paper, now you will be able to predict MCQs. Ab aap MCQs predict karoge. When you read this line, so and so algae is used for extraction of What? एक बार क्वेश्चन आया था, स्पेस शटल में कौन सा अलग खाया जाता है. या सो दिस वॉज अ नीट क्वेश्चन एंड सो दिस आर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. ओके, सो देन दिस इज लाइन फ्रॉम एनसीईआरटी, दिस इज लाइन. सो जब आप लाइन पढ़ोगे, वट यू आर सपोज टू डू, एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक इज लाइक दिस. यू गॉट दिस स्टेटमेंट, नो क्वेश्चंस आर नॉट इंपॉर्टेंट, टॉपिक्स आर इंपॉर्टेंट. यू हैव टू राइट डाउन द टॉपिक एंड वर्क ऑन द टॉपिक. ओके, क्वेश्चन विल नॉट बी रिपीट, क्वेश्चन कभी रिपीट नहीं होंगे. बट सपोज आई एम आस्किंग क्वेश्चन ऑन दिस सो एंड सो टॉपिक ऑफ सिंपल हार्मोनिक मोशन, नेक्स्ट ईयर भी टॉपिक विल बी रिपीटेड, विल गेट फ्रॉम द सेम टॉपिक, बट क्वेश्चन कभी सेम नहीं आएंगे. ओके, वो और टफ होते जाएंगे, समझा. सो दिस इज योर एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक पेज. आई एम टीचिंग यू स्टडी स्टैंडर्ड, देयर आर लॉट्स ऑफ यहाँ पे दिखा रहेगा, एंड यू हैव गॉट लॉट ऑफ स्पेस हियर, यहाँ पे खाली स्पेस होती है, यहाँ पे भी खाली स्पेस होती है, करेक्ट. दिस इज हाउ इट लुक्स. सो व्हाट यू आर सपोज टू डू इज इफ यू रीड दिस कंप्लीट पैराग्राफ, यू विल इन हार्डली 3-4 एमसीक्यूज, 3 या 4. वन चैप्टर ऑफ एनसीईआरटी बायोलॉजी विच यू रीड, यू कैन सॉल्व मोर देन 5 एमसीक्यूज इज प्लांट मॉर्फोलॉजी. नेवर फॉरगेट टू रीड दिस चैप्टर, प्लांट मॉर्फोलॉजी, उसमें सबसे ज्यादा एमसीक्यूज है. मैंने किया ये था मेरे टाइम पे कि उसमें जितने भी एमसीक्यूज थे उसकी एक लिस्ट बना के रखी थी एनसीईआरटी एग्जाम के टाइम पे, जस्ट रीड दोस पॉइंट्स. तो आपने क्या करना है, ये पूरा पैराग्राफ है, इसमें से इतने एमसीक्यूज राइट डाउन. सो एनसीईआरटी इज यूज फॉर दिस दिस. तो आपका ये पूरा पैराग्राफ कंडेंस होगी, कितना बन गया, सिर्फ इतना, यू आर कंडेंसिंग द नॉलेज. ओके, अगर बड़ी चीज को कम टाइम में करना है, यू हैव टू यूज द आर्ट ऑफ कंडेंसेशन. डीएनए इज टू लॉन्ग, कितना लंबा है, 2 मीटर, करेक्ट. इंटेलिजेंट है सब, पढ़ के बैठे, तो 2 मीटर. सो फिर क्या किया जाता है डीएनए को, करेक्ट करेक्ट. सो इट इज वाउंड अराउंड व्हाट, हिस्टोन प्रोटीन. व्हाई ओनली हिस्टोन, it is positive and DNA is negative. Why DNA is negative? Acidic nature. Correct. All acids are negative. All bases are positive. Correct. So one is negative and one is positive. They are one round. एक histone पे कितने हो रहे थे? Correct. Histone का octomer बनता. So मैं खोद खोद के उस topic पे question पूछ रहा हूँ. What the thing? How many types of histone are there? Four types. Correct. H1, H2, H3. Which of the following is not involved in formation of octamer? H1. What does it form? Nucleic acid. Good. That's it.
are H2 points. These all are H2 points. Okay? This all. तो ये आपके लिए लिस्ट बना के रखनी है कि इसमें इतने एमसीक्यूज, जैसे मैंने आपको बताया 100 एमसीक्यूज। अब आपको नींद में भी उठा के पूछेंगे तो आप पहले मोटी मोटी चीज है डीएनए ऐसे आया, फिर ये ऐसा क्यू क्यू क्यू, सो यू एंटर द डिटेल्स ऑफ द टॉपिक। दिस इज हाउ यू गो ऑन। अच्छे से मेहनत करो, एनसीईआरटी के बाजू में ऐसे छोटे छोटे लिख के रखने के, दिस विल सेव लॉट ऑफ योर टाइम, lot of your time will be saved. Images. आजकल ट्रेंड बन गई इमेजेस पे क्वेश्चन आते ही आते हैं, आते ही आते हैं। और एनसीईआरटी का जो आखिरी पार्ट होता है, स्पेशली जो एनिमल फिजियोलॉजी एंड प्लांट फिजियोलॉजी आखिरी पार्ट, जो अप्लाइड पार्ट, अप्लाइड लाइक रेसिपी के हार्डली 4 लाइन दिए उसने अप्लाइड में। एम्फाइसीमा इज कॉज्ड इन क्रोनिक स्मोकर्स, एम्फाइसीमा इज कॉज्ड इन क्रोनिक स्मोकर्स नंबर 1, फिर ऐसे कुछ ही लाइन दिए उसने, एंड दे आर ऑलवेज आस्क्ड इज एमसीक्यूज, सर फिक्स्ड क्वेश्चंस, कभी भी उस लाइंस को मिस मत करना, एवरी लाइन ऑफ एमसीक्यू इज इंपॉर्टेंट। ग्रीन ग्लैंड्स इज एक्सक्रीटरी ऑर्गन इन मोर स्पेसिफिक, ये बताया। सो दिस ऑल आर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। कभी कभी ऐसा होता है कि यू गेट एन इमेज डायरेक्टली फ्रॉम एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक एंड दैट इज हाफ, एज इट इज पिक होके वो आता है, तो हमें करना क्या है, ये समझ में आ गया ना आप लोग को, बायोलॉजी की स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए। नाउ 50% ऑफ योर पेपर इज बायोलॉजी, 50% ऑफ योर पेपर इज बायोलॉजी, करेक्ट ना? जितने भी फिजिक्स कैम के क्वेश्चन, 50% इज ऑलवेज बायोलॉजी। Try to score maximum here. Try to score maximum here. हमेशा याद रखना कि biology में आपकी गलती नहीं होनी चाहिए। And जो engineering वाले बच्चे हैं, try to score maximum in mathematics. Max becomes scoring this. Bio is BVIP. Remember, what everyone knows, you should know it. What everyone knows, you have to know it. वो क्वेश्चन है जो एनसीईआरटी के बाहर के है, जो रेयर है, उनके बारे में याद रखना कि वो सभी के लिए रेयर है, बिकॉज एवरीवन इज सेलिंग इन द सेम बोट। तो जो दूसरों के लिए हार्ड, जो आपके लिए हार्ड है, वो दूसरों के लिए भी हार्ड ही रहेंगे, लेकिन रैंक डिसाइडिंग फैक्टर ये है कि व्हाट एवरीवन नोज यू मस्ट नो इट। ओके, हमारी स्ट्रेटेजी रहती थी इसको आता है तो मुझे आना ही चाहिए, यू शुड नो इट। You have to be very competitive for these 2 years. These 2 years are your investment. अगर इनको सही से invest करोगे आप, तो अपने future में अच्छा कर पाओगे. That is very very important. सारे previous papers you should go through them. सारे previous papers. Go nicely. और जिस तरह से मैंने biology का कहा आपको, जो proforma दिया है, go through that. Go through the papers. Important points note करो. NCERT जब भी पढ़ो बाजू में tick करते रहो. Images, see all images very nicely, go through this methodology and you will solve most of the questions of bio. Okay, जरूरी नहीं कि आपको 100% solve होने ही चाहिए. Okay, तो हमेशा मैं अपने paper solving की जो strategy रखता था वैसे रखता था, सबसे पहले bio solve करना है, उसके बाद chemistry, उसके बाद physics. क्योंकि अगर physics में मेरा time बर्बाद हुआ तो मैं जो आने वाले questions है वो भी solve नहीं कर पाऊंगा. So I followed this strategy. अब का जो फेवरेट सब्जेक्ट है, स्टार्ट विद दैट सब्जेक्ट, उससे आपका मूड अच्छा रहे, यू विल स्टार्ट विद पॉजिटिविटी। ओके, ऑलवेज बी पॉजिटिव थ्रू आउट द पेपर, स्टार्टिंग में ही नेगेटिव रहेंगे, अरे यार क्या होगा, पेपर अच्छा नहीं रहेगा, नथिंग नथिंग कैन बी डन। रिमेंबर, एक पेड़ से लाखों मैचस्टिक बन सकती, लेकिन एक मैचस्टिक लाखों पेड़ों को जला सकती। तो समझ में क्या आया कि एक नेगेटिव थॉट आपके लाखों पॉजिटिव एफर्ट्स, पॉजिटिव थॉट्स को जला सकते। Always be positive. You will do it. Be positive. समझे? So this should be the order. ये इसलिए करना है. About mathematics. Those who are opting for maths, हमेशा जैसे क्वेश्चन आया आपके सामने, as soon as you get this question, what should come in your brain? You should know it is a prototype sum. Prototype sum of which group?
prototype sum. Max is easy. Just you have to crack that sum. कि this is from which topic, which concept is to be applied, और ये कौन से type में fit हो रहा. You have to apply that and you can solve it easily. But very important is not just solving that problem. मैं अब कहूँगी I am able to solve that problem in 5 minutes. Useless. You will not crack the exam. You will not crack the exam. You should be able to solve the sum in 54 seconds. और कुछ sums उससे भी कम time में solve होने चाहिए. Bio वालों को bio का time बचाना है. वो फटाफट आना चाहिए. So and so this. बराबर. You should know it. फटाफट फटाफट फटाफट. And so ये जो time बचेगा उसको आप apply करोगे. And this will help you for physics and CAT this time. हमेशा याद रखना. So how to develop this skill? कोई shortcut नहीं. There is no shortcut to this. Only thing is practice. अब प्रैक्टिस में हमारी एक फैलेसी रहती है जो मैं हमेशा डिस्कस करता हूं. व्हाट इज अवर फैलेसी इन प्रैक्टिस? हम प्रैक्टिस करते हैं लेकिन बार बार वही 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 टॉपिक के प्रैक्टिस करते हैं. हर कंसेप्ट में से सम उठा के प्रैक्टिस करना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है. और जो क्लासरूम के टेस्ट होते हैं हम क्या करते हैं, टेस्ट देते भी अच्छे से ऑनेस्टली देते हैं, उसके बाद रिजल्ट जो आता है उसको भी ऑनेस्टली देखते हैं. लेकिन एक और चीज होती है वो है एनालिसिस करना. वो नहीं करते है, उसमें हमें घंटा लाता है. यू डोंट डू दैट. दिस इज ट्रूथ. बराबर ना? दिस इज द ट्रूथ. बायो में करना आसान है क्योंकि सिर्फ वो वर्ड देखना है. इट बिकम वेरी इजी. बट फिजिक्स एंड केमिस्ट्री में हम कभी एनालाइज नहीं करते. और यही वजह है कि बार बार हमें 25 ही मिलते रहते हैं उसमें. द सिंपल थिंग इज वी डू नॉट एनालाइज इट. देखो हमने टेस्ट दिया एक घंटा 60 मिनट्स हमें उसमें हमारे मार्क्स आ गए, फिर हमने एनालाइज नहीं किया, हमने टाइम बर्बाद किया क्योंकि हमें हमारे स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स भी पता नहीं और वीक पॉइंट्स भी पता नहीं. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो भी आप टेस्ट दे, जितने भी आपको मार्क्स आए, यू एनालाइज दैट. एनालिसिस सही. फेलियर इज द स्टेपिंग स्टोन टू सक्सेस. आई सेड नो, इट इज द एनालिसिस ऑफ फेलियर विच विल मेक यू सक्सेसफुल. जस्ट फेलिंग won't make you successful. समझा? तो भले आप गलती करो, क्लासरूम के टेस्ट में आप गलती करोगे ही, होनी भी चाहिए, तब जाके आपको एग्जाम के पेपर में याद आएंगे, यस मेरे सर ने ये कहा था, आई मेड दिस क्वेश्चन रॉन्ग इन माई पेपर. ऐसा होना चाहिए कि हाँ हमारे टेस्ट में ये क्वेश्चन नहीं बल्कि इसके रिलेटेड क्वेश्चन आया था और उस पर मैंने और स्टडी की थी तो ये मिला. यू नेवर गेट द सेम क्वेश्चन. यू नेवर गेट. हार्डली कुछ फिक्स क्वेश्चन होते हैं. Always, any paper is a mixture of 3 types of questions. Very simple, moderate type and hard. Very simple ऐसा होता है कि बच्चों की 30% solve करते हैं. हमेशा हम क्या बोलते हैं पता है? हम ऐसा बोलते हैं. हो रहा है मेरे से solve तो? एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया. हम बहुत खुश हो जाते हैं. खुश होना चाहिए. You can solve it. But remember, ये बाकी लोग भी solve करते हैं. So as I told, it's a rejecting exam. समझे? तो ये क्वेश्चन सबको आते हैं. यू आर नॉट एक्सपेक्ट. यू शुड नो इट. यू हैव टू नो इट. जो बाकी सबको आता है वो आपको आना ही चाहिए. व्हाट यू शुड क्रैक इज ये भी आपको सब आने चाहिए और इसके एटलीस्ट 50% आने चाहिए. हार्ड क्वेश्चन पूरे नहीं आए तो भी चल रहा है बट एटलीस्ट यू शुड बी एबल टू डू 50%. ओके सो गो थ्रू दिस. मैथ्स में यू हैव टू प्रैक्टिस ऑल टाइप्स ऑफ सम्स. ऑल प्रैक्टिस प्रैक्टिस. जितना ज्यादा प्रैक्टिस करोगे उतनी स्पीड आएगी. जितनी स्पीड आएगी उतना यू कैन डू. एंड वेरी इंपॉर्टेंट मॉक टेस्ट. तो मॉक टेस्ट मीन्स कंप्लीट सिलेबस की टेस्ट. फुल सिलेबस की टेस्ट दो. काफी लोग ऐसा कहते हैं कि मेरी पढ़ाई पूरी हुई ही नहीं फिर मैं पूरी सिलेबस की टेस्ट क्यों दू. ऐसा कहते हैं काफी लोग कहते हैं. सो टेल देम. मेरे सर ने एक फेवरेट डायलॉग कहा था, एवरीथिंग इज नोन. मतलब सारी चीजें उसी को आती है. किसको आती है? एवरीथिंग इज नोन ओनली टू मैड एंड डेड. सिर्फ पागलों को और मुर्दों को सारी चीजें आती है.
बाकी लोग वो होते हैं जिनको कुछ कुछ आता है कुछ कुछ नहीं भी आते. सो डोंट वरी, अगर आप ऐसा होंगे मुझे फिजिक्स में परफेक्ट ही होना है, केमिस्ट्री में परफेक्ट ही होना है, मैथ्स में परफेक्ट ही होना है, तो कुछ सालों साल निकल जाएंगे आप नहीं हो पाओ. आपको फिजिसिस्ट नहीं बनना, आपको सिर्फ एग्जाम क्रैक करनी. सो कॉन्सेंट्रेट ऑन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, वो टॉपिक को लो, प्रैक्टिस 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 करो. ओके, वेरी इंपॉर्टेंट, जो बुक आप फॉलो कर रहे हो, इट इज नॉट इंपॉर्टेंट आप कौन सी बुक भी फॉलो करो. ये भी कॉमन क्वेश्चन होता है, कौन सी बुक फॉलो करनी, फॉलो एनी बुक. बट रिमेंबर इन फिजिक्स इट इज द रूल, स्टार्टिंग पेज से लेके आखिरी पेज तक सारे सम सॉल्व हो जाएंगे, सॉल्व ईच एंड एवरी टाइप ऑफ प्रॉब्लम. ओके, मैंने लातूर के बच्चों से पूछा था, आप लोग की स्ट्रेटेजी क्या है कि आप लोग इतने क्रैक कर डालते हो सारे एग्जाम. नहीं सर, हम तो नॉर्मल बच्चे हैं, वैसे ही है, उनको इंग्लिश भी अच्छी आती नहीं है, दे डोंट नो टू स्पीक गुड इंग्लिश, कंसेप्ट बिल्कुल अच्छे नहीं, मतलब फिर तुम्हारे मार्क्स आते कैसे गए. सो देश से हमसे इतनी प्रैक्टिस करवा के लेते, करते भी नहीं, करवा के लेते, यू गॉट द थिंग, इतनी प्रैक्टिस करवा के लेते, हर टाइप के प्रॉब्लम्स उनको सॉल्व करनी ही है. और वो पूरी की पूरी बुक हमने 5-6 बार सॉल्व की होगी, इतनी कि हम बिना कैलकुलेशन के बोलते हैं कि इसका आंसर क्या है, वो याद कर लेते थे वो सॉल्व्स. ओके, यू शुड नो कॉन्सेप्ट्स वेरी नाइस, फोकस ऑन द कॉन्सेप्ट, स्पेशली फिजिक्स के अंदर. कमिंग टू फिजिक्स, फिजिक्स के अंदर यू विल फाइंड हार्डली फ्यू क्वेश्चन होते हैं जो थियोरिटिकल. हमें थियरी ऑफ फिजिक्स काफी पसंद होता है हमारे 11th 12th डेज से, जो भी 11th में है ना, मैं उनसे बात करूंगा कि हमें 11th में हमारी थियरी फिजिक्स जो है, थियोरिटिकल फिजिक्स काफी अच्छा लगता है. वी स्पेंड मोर देन हाफ ऑफ आवर टाइम, हम 80% ऑफ फिजिक्स को थियोरिटिकल फिजिक्स जो डेरिवेशन वाला पार्ट है वही करते हैं. ओके, फॉर्मुलाइज डिराइव, प्लस हम तो यही फिजिक्स है. बट उस चीज पे आपको 5% क्वेश्चन भी नहीं मिलेंगे, नॉट इवन 5% ऑन थियोरिटिकल फिजिक्स. What you get is all problems, all numericals, numericals. Remember, physics is your decider. क्या कर रहा हूँ? तस कर रहा हूँ. Physics is always your decider. To crack physics, there is no shortcut. उस prototype सबको लो, so solve करो. कुछ लोगों को numerical का phobia होता है. वो सम को पढ़ते भी नहीं है, न्यूमेरिकल देखना, आई कैन नॉट डू इट, हार गए हो वहीं पे, हार गए हो वहीं पे. क्योंकि जब तक आप बैटल लड़ोगे नहीं, अगर आप लड़ोगे तो 50% चांस मिलता है जीतने का, अगर आप लड़ोगे ही नहीं, गया, हार गया, मतलब आप हजारों रैंक नीचे चले गए. क्योंकि एक क्वेश्चन आपको थाउजेंड्स ऑफ रैंक से आगे ले जा सकता है. वन क्वेश्चन कैन टेक यू थाउजेंड्स ऑफ रैंक. ऐसा मत सोचना कि मैं ये टॉपिक को छोड़ दूं, वो टॉपिक आपका रैंक डिसाइडर बने. नीट में कभी भी कोई चैप्टर को छोड़ना नहीं है, स्पेशली बायोलॉजी वाले, डोंट लीव एनी पेज अनटर्न्ड ऑफ एनसीईआरटी. आप कहोगे इससे एक ही क्वेश्चन आता है, ऐसा नहीं है, कभी कभी कुछ ज्यादा क्वेश्चन भी आ जाता है. एंजाइम चैप्टर इंपॉर्टेंट है, वो काफी लोग उसको छोड़ देते हैं, क्वेश्चन आते हैं उसमें से. ओके, ये पूरा पेपर का मैंने एनालिसिस किया था इसलिए मुझे पता है. एक क्वेश्चन देता हूं मैं, दिस वाज फ्रॉम लास्ट ईयर सीबीएसई. पी वेव इन ईसीजी रिप्रेजेंट्स व्हाट? एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन, एट्रियल रिलैक्सेशन, एट्रियल डीपोलराइजेशन, वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन. Atrial contraction, atrial relaxation, atrial depolarization, atrial contraction. Atrial relaxation. How many of you go for atrial contraction? How many of you go for atrial relaxation? Okay. How many of you go for ventricular contraction? How many of you go for atrial depolarization? Okay, so many of you go for none, I think. You should have raised the hand, not blame me. I'll tell you, most of you will go with this atrial contraction.
or either went into a contract. But I tell you, both are wrong. These are common mistakes. Why? सादा लॉजिक है, सिंपल लॉजिक, कुछ बायोलॉजिकल फिनोमेनन भी नहीं है. कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन आर मैकेनिकल फिनोमेनन, बट डीपोलराइजेशन इज इलेक्ट्रिकल फिनोमेनन एंड ईसीजी इज इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम इज रिकॉर्डिंग द इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी ऑफ हार्ट. सो द आंसर विल बी दिस. ये नीट का क्वेश्चन है, इट वॉज नीट 2013 क्वेश्चन है. This was asked. It is directly taken from there. So this, so ये concept आपको आना चाहिए. So what is difference between contraction and depolarization? One is mechanical event, one is electrical event. So अभी आपको focus इस पे करना है. ये question पूछते हैं, अच्छी बात है. But उसके details में focus करो. तो जब भी आप biology की भी books पढ़ते हो, there are MTG publication के वगैरह books होते हैं. तो ऐसा नहीं पढ़ना. So and so is the answer. So and so. ऐसा नहीं पढ़ना है. उसका explanation दिया होता है. Read the explanation also. Go through the explanations. Read explanation in biology. This will take you very, very ahead. Okay? This will solve your that problem. Coming to chemistry. Chemistry, initial days mein kaafi aasan subject hua karta tha. But now it has become difficult. Kyunki it's very lengthy. Especially agar NCERT ki textbook se jaye, it becomes very easy. You are supposed to read all the 4 textbook आप लोगों ने पढ़े हैं, चारों चार textbook पढ़े हैं, क्योंकि इस साल के मैंने review लिए, तो last year का paper was like many question दिखते उन्होंने NCERT के छाप के डाले, वैसे के वैसे solved examples वैसे के वैसे, even in my CET I had got हमारे time पे AIPMT होती थी, तो direct there were cut copy paste questions from NCERT, okay, so chemistry में always read NCERT, go through that. Many of the questions you will find direct concept from NCERT textbook. Never miss reading NCERT textbook. Okay, chemistry mein har line is important. Okay, kuch chapters are very very important, like jo hybridization wala chapter hai apna. Uspe question you always get. That is very very important. Baki moles, mole ke concept to simple hote hai, starting ke jo concept uspe hamesha question hote hai. All these are important topics. I miss something? Physics, chemistry, bio, maths, fine. और क्या है? हाँ, सोना कितना है? और वो भी इधर common questions I have encountered, so मैं अभी cover कर देता हूँ. See, मैं बच्चे ये answer भी देते हैं, you should sleep for 6 hours, क्योंकि science says 6 hours के बाद हम rest लेते हैं. Not necessarily, you can sleep for 8 hours also, no problem. You sleep for 8 hours, but you should be fresh. You should be fresh. नहीं तो क्या फायदा 6 घंटे पढ़ोगे फिर? That is useless. There is no point in doing that. You can sleep for 8 hours also. Get fresh and वो पढ़ो. Okay? Let me tell you Thomas Alva Edison. पता है नहीं? What did he do? Yes. उनके बारे में एक चीज बहुत मशहूर है. Positive thinking के बारे में कि उनसे कहा गया. He told I have. I found out 1000 methods which could not light the bulb. मैंने 1000 method खोज निकाले जिससे बल्ब नहीं जलता. So he took it very positive. उनके बारे में एक और चीज मशहूर है कि उनको एक इंटरव्यू में पूछा गया कि आपके कामयाबी का राज, आपके सक्सेस का राज क्या है. तो he gave a beautiful statement. और वो एक स्टेटमेंट जो है will change everything. उन्होंने स्टेटमेंट ये कहा, the secret of my success is जब मैं वेर आई कॉम माई हेयर, जब मैं अपने बालों की कंघी करता हूं, आई थिंक ओनली अबाउट माई हेयर. भले आप 8 घंटा सो, बट जब आप पढ़ाई करोगे कॉन्सेंट्रेट ओनली इन स्टडीज, फुल ध्यान उस पर. यू विल रिमेंबर इट नाइसली एंड यू विल डू इट वेरी वेल. अब सेकेंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो भी रखा जाता है वो ये है कि वॉट टाइम शुड बी स्टडी. It is not important how much hours you give to study. It is important what strategy you use for study. जैसे मैंने बोला smart study करो. वो topic को मत लो जिस पे से question 10 साल में आया ही नहीं. Those topics are not important. VVIP topics को लो. Those are important.
go through that. That will help you to crack anything. Okay? Go through that things. Which time should we study? There are two types of people here. Ek late night study wale aur ek early morning study. Dono bhi successful. Do what suits you the best. Don't follow anyone. Ki bhai wo jo meri saheli hai usne crack kiya tha neat. She used to get up at 3 a.m. to main bhi waisi uthungi. No. Don't go for that. Do what suits you. Har aadmi alag hota hai. Har insaan alag hai. Apni khubi ko pehchano. And do what suits you. Take whatever is best for you. Aapko late night acha lagta hai, no problem. Go with that. Early morning, go with that. Okay? Go with that. And many people ask for timetable. So let me call that timetable. Timetable. Of how many hours do you devote to classes? Physics teaches us, you know, this is a system. Suppose this is a flow. This is the flow of liquid. If I go along with the liquid, in the direction which the liquid is going, you will get less resistance. But if the liquid is flowing this direction, I go in this, you will definitely get more resistance. So, what do you learn from this example? If in classes your sir is teaching you circular motion, frame a timetable such that आप घर जाके भी वही टॉपिक के एमसीक्यू सॉल्व करो. You should frame your timetable in this way. अगर सर ने सर्कुलर मोशन बनाया तुम जाके घर जाके ये मैं सॉल्व करोगे, होगा क्या? आप सर्कुलर मोशन का टॉपिक लोगे एक महीने बाद, तब तक सर की टीचिंग पूरी वेस्ट, वो आपको याद ही नहीं आएगी. So best is hit it when another khao jab wo garam ho. That's the logic behind. You got this thing? So timetable waisa frame karo jo system ke saath chale. To jaise system ka syllabus khatam hoga, aapka syllabus bhi padh ke khatam ho jayega. Hame yaad nahi rahega. This is a common question. Not able to remember. पीपल ना मुझे बहुत डांटते हैं, मुझे बहुत कोसते हैं. जब भी मेरे दोस्त मेरे पास आते थे, वो कुछ क्वेश्चंस लेके आते थे, आई यूज्ड टू आंसर देम. तो हमेशा मैंने मेरे दोस्तों को बोल के रखा था कि तुमने क्वेश्चंस निकालने हैं और मुझे कभी भी आके पूछने हैं, आई शुड नो देम. तो ये मेरी स्ट्रेटेजी रहती थी कि यू शुड डिस्कस मोर, योर फ्रेंड शुड कम एंड आस्क यू क्वेश्चंस, एस्पेशली बायोलॉजी. वो एमसीक्यू जब तक आप जितने बोलोगे नहीं ना, तब तक आपको याद नहीं रहेंगे. सो मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज डिस्कशन. You will never forget जो मैंने पूछा ना हिस्ट्रोन वाला. You will never forget. You will always remember. Because I have asked you, many of you are knowing, some of you are not knowing. So you will never forget. PV is for depolarization and not that. So the questions which I discussed are never forgot. So you should discuss that. Discussion is most important strategy. Remember it. Physics में भी वो formula को discuss करते चलो. Discuss those formulas. Okay? और फॉर्मूले की एक लिस्ट तैयार करो. सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग, मेक अ लिस्ट ऑफ द फॉर्मूलास. ये लिस्ट दो तरह की हो सकती है, मतलब इट कैन बी हेल्पफुल ऑल्सो, इट कैन बी यूजलेस ऑल्सो. कब क्या मैं बता सकता हूं? फिजिक्स में यू डोंट गेट अ डायरेक्ट क्वेश्चन, यू डोंट गेट टेल मी द एंगुलर वेलोसिटी ऑफ अ बॉडी इन सर्कुलर मोशन, यू डोंट गेट सच क्वेश्चंस, है ना. हालांकि आपने फॉर्मूले की लिस्ट में वो रखा होगा ओमेगा इक्वल्स टू वीआर, फाइन. लेकिन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इज यू शुड नो कौन से टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं. ये आपको बिफोर हैंड प्रैक्टिस करके पता होना चाहिए और फिर आपको पता होना चाहिए कि अगर ये क्वेश्चन आता है तो मुझे इसमें ये फॉर्मूला लगाना है. ओके? तब जाके आपकी ये फॉर्मूला की लिस्ट आपके लिए यूजफुल रहेगी. यू शुड नो वेन टू यूज दिस फॉर्मूला. ओके? काफी दोस्त मेरे ऐसे थे वो लाइक हमें नहीं आता है, सिर्फ फॉर्मूला आता है, फिर वो वैल्यूज देखते हैं 50, 2, 100 हो सकता है या 25 हो सकता है, ऐसे डिवाइड करके मल्टीप्लाई करके जो ऑप्शन बैठता था मार देते थे.
ऐसे भी होते हैं बिकॉज दे हैव नेवर अप्लाइड दैट, उनको वही समझते हैं कहां पे क्या लगाना है. सो कॉन्सेंट्रेट मोर ऑन कॉन्सेप्ट्स, कॉन्सेप्ट पे फोकस कर. ओके, और जब भी उस चैप्टर की पढ़ाई करो डोंट स्टडी इट रैंडमली, यूज डिवाइड एंड रूल पॉलिसी. डिवाइड एंड रूल पॉलिसी कैन बी यूज फॉर एनीथिंग, एनी सब्जेक्ट. डिवाइड एंड रूल पॉलिसी, देखो मैं आई विल गिव यू अ न्यू स्ट्रैटेजी. डिवाइड एंड रूल पॉलिसी, any of your textbook is divided into chapters, well, chapter is divided into concepts, well, agar aap ek chapter pura padhne wale na starting se leke end tak, so you get lot bored, itne bore hote hain you leave that chapter. So what I used to do, suppose I take biology textbook, kholo aage heading hota hai na, matlab ek dabba hota hai. There is a box that you are given. Okay, this is so and so content. At a time, in one chapter, you should read only two concepts. Halas, bas, only padna. Come to next chapter. Next chapter mein bhi kya karo? Sirf two concepts. Come to next chapter. Sirf kya karo? Two concepts. Two karke aapko puri text ko padho. Samjhe? Fir next time jab padho, fir se next two concepts. Next to concept, next to concept. This will not let you get bored. अब बिल्कुल bored नहीं होगा, क्योंकि you are getting new chapter. Plus, ये आपको prepare करेगा exam के लिए भी, क्योंकि exam में तो अलग-अलग chapters set आते हैं. So you will get prepared for that also. Physics के लिए भी वही करो. Circular motion तो आया ही इसे लेके आखिर तक वही करते हैं. आप circular motion के expert बन जाते हो इस week में. अगले week में पूछा तो सब गायब. ऐसा नहीं होना चाहिए. You got the thing? So do it nicely. Mix concept and very important, कोई भी sum ले लेने का ऐसा randomly. Take it randomly and see whether you are able to do that or not. Or solve maximum tests, mock tests, full syllabus tests. Okay? That will help you out. Make mnemonics. You know what I'm making mnemonics? Yes, sir. Use mnemonics. Mnemonics will definitely help you. DNA is left-handed or right-handed? Right-handed. Boiling of DNA is what-handed? Right-handed. Except for only one DNA, which is left-handed. These are two pairs. Base pair are linked by which bond? Correct. If it's a double stranded DNA, well, in this. Do you know something about three stranded DNA? ठीक है, ये high level का question है. There's only one MCQ of that. अगर तीन strand रहा, तो look at the options. There should be this option: Hoogsteen base pair. That comes. Hoogsteen base pair. So इसको बोलते हैं हम clingers, memory clingers. What I am talking about is memory clingers. Memory. Suppose there is a question. Cancer of WBC is known as. Look at me. Hello. वो आया, you should know that. Okay? ये memory clingers है. You should know that. These are known as one lines, okay? जो मैंने आपको कहा कि NCERT में से आपने लाइन निकालनी है और भी सोने से पहले एटलीस्ट 20-20 लाइन रोज रीड करनी हो जो आपने निकाली, तो आपको सारी चीज रिलैक्स मोड में सारी चीज तैयारी होती है. ओके, कुछ लोग ऐसे होते हैं लास्ट मिनट का पैनिक करते, जैसे सर अभी बहुत सारे सब्जेक्ट बाकी है, अभी ना ओनली 4-5 दिन बचे है, ना हाउ टू रिवाइज. सी, नीट इज नॉट अ थिंग टू बी डन इट एवरी 5 डेज. It is a continuous 2 years effort. जो आपने पूरा effort लिया, use each and every second of your life. Okay? कितने महीने बाकी हैं नीट? कितने? 3 months. MBBS का donation कितना होता है? 40. This is always my last point. I will complete here. What is the donation? 60 lakh. 60 lakh? Yeah.
You have got how many days? 3 months. 3 months. 3 months. Divide karo. 1 month equals to 20 days. Correct? So 30 days correspond to 20. Barabar na? So 1 day correspond to? 1 day correspond to how much? 1 by 3, 1 by 5, you should always know these fractions. कितना आया फिर 67,000 के आसपास आया. नाउ 1 hour इक्वल्स टू 60. ठीक है, विल मेक इट इजी. सो 1 hour इक्वल्स टू 6 ones are 6, 4 are correct. So it's 1 by 4. What is 1 by 4? 0.25. कितना आएगा? Into ये पढ़ा हुआ है क्या यार? ठीक है, I will tell you. 1 hour is 1,500. You should be quick at calculation ना, क्योंकि पेपर में कुछ भी calculations आते हैं. When I gave my MHTCET, it was very bogus. Options ऐसे 7.345, 7.348 ऐसा एक question था. There was one question ऐसे type का. And उन्होंने पीछे log देके रखा, log से calculate करो. तो ऐसे questions आते हैं पेपर में. You should be quick at calculation. ऐसे fractions को हमेशा याद रखो. 1/3 ये होता है, 2/3 0.67. You should know by heart. This will help you for physics. ओके, हमें फॉर्मूला पता है, वैल्यूज हमने रख दिए. कुछ कुछ ऐसे होते हैं वो नहीं क्या, बलमार पास्टन ब्रैकेट डिफाइंड और फिक्स क्वेश्चंस, लेकिन उससे कैलकुलेशंस और बड़ी बेकार. ओके, यू हैव टू डू रेसिप्रोकल एंड ऑल दोस थिंग्स. सो यू शुड नो बाय हार्ट. ये आया तो उसका रेसिप्रोकल ये है, वो याद होना चाहिए. यू शुड नो √2 के वैल्यू 1.1. बाय हार्ट होनी चाहिए, यू शुड नो बाय हार्ट. ओके, केमिस्ट्री के अंदर इफ आई से यूरिया का व्हाट इज द मॉलिक्यूलर वेट ऑफ यूरिया, यू शुड नो इट बाय हार्ट. सो अभी काम की लाइन यही है, रीड इट. आपका एक घंटा जो है ना 2500 रुपीज. इसे लगा दो टाइम. देखो, व्हेन यू वेस्ट 1 hour, से आई हैव वेस्टेड दिस टाइम. ओके, ये मेरी कबर्ड की मेन लाइन होगी. आई यूज्ड टू गिव दिस एज माय लाइन, एंड जो भी मेरा टारगेट होता था ये कॉलेज था, यूज्ड टू राइट. सो इफ यू वेस्ट टाइम, याद रखना कि यू हैव टू वर्क हार्ड टू कवर दिस मेनी रुपीज. ओके, और एक दूसरी मेथडोलॉजी भी है मेरी. सेकेंड मेथड वो ये इकोनॉमिक्स है, एंड सेकेंड इज हाउ मेनी स्टूडेंट्स आर देयर अपीयरिंग टोटल. खैर मैंने पूरा कैलकुलेट करके रखा था तभी. सो इट यूज टू कम लाइक दिस, 1 hour इज 1000 रैंक. इफ यू डोंट स्टडी फॉर 1 hour, 1000 पीपल विल गेट अहेड ऑफ. समझे बात को? अगर आपने एक घंटा बर्बाद किया, 1000 लोग आपसे आगे निकल गए. ये दो कैप्शन है, दिस दिस यू शुड ऑलवेज थिंक. जहां पे आप सोते हो ना उसके ऊपर होना चाहिए, सो दैट यू डोंट स्लीप. गॉट द थिंग? एनी क्वेश्चंस? दैट वाज माय लास्ट थिंग.
होप आई हैव कवर्ड ऑल द टॉपिक्स जितने भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं जनरली मुझे यही पूछे जाते हैं सो आई हैव कवर्ड एवरीथिंग एनीथिंग एल्स विच यू पीपल वॉन्ट टू आस्क हाँ बच्चों क्या डाउट्स है कोई एनीथिंग नथिंग बॉयज टाइम मैनेजमेंट में अगर एनीथिंग अबाउट टाइम मैनेजमेंट किसको पूछना है suppose you are giving 6 hours a day extra hai coaching plus this to coaching 5 hour plus 1 hour nahi suppose you are giving 6 hours a day okay usme se always divide it in this 3 hours should go to this why उसकी वजह क्या है क्योंकि बायोलॉजी जो है ना वो क्लासरूम में ही आधा कवर हो जाता है इफ यू गो नाइसली विद व्हाट टीचर इज टीचिंग बायोलॉजी आपका क्लासरूम में आधा कवर हो जाता है सो आपको अगर उसको सिर्फ 1 आवर भी दिया तो हो जाता है उसमें दैट्स समथिंग इजी टू डू प्रोवाइडेड आप टीचर के साथ चल रहे टीचर ने आज ये सिखाया था एनसीईआरटी से वही टॉपिक खत्म हुआ प्लस टीचर ने लास्ट हफ्ते ये सिखाया था संडे को मैं पूरा रिवाइज करता हूं अगर इस हिसाब से जाते हो You can do it very easily. Bacha hua time we should give to chemistry. Okay, but remember physics is VVIP and use all this time for numericals. Use all this time for numericals. You should be pit path with numericals. हाँ, यार ये calculation calculation should be उसमें है ही कुछ. You should be able to calculate. अब तो हालांकि doctors are weak at calculations. बट फिर भी ठीक है मुझे 7 साल हो गए एनीथिंग एल्स You are in standard? Yeah, I'm in. Power match. You got a lot of. So, see, NCRT and apni jo board ki books hai. Apni board ki books are more hard than NCRT textbooks. They are really hard. You see, biology ki textbook, apni biology ki textbook mein bahut zyada information. Kuch hi aisi cheez hai jo NCRT mein khas khas di hui hai. Jo apni board ki textbook mein nahi di hui hai. बराबर तो आपको उन टॉपिक्स को ही छाट के निकालना होगा आपका काम और आसान हो बिकम्स मोर इजी नथिंग डिफरेंट इफ यू आर रीडिंग रिट्रोइंग प्लांट्स फ्रॉम एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक एंड रिट्रोइंग प्लांट्स फ्रॉम आवर महाराष्ट्र टेक्स्ट बुक हमारे महाराष्ट्र के और हार्ड है ओके सो इट इज इजी नॉट दैट डिफरेंट सिर्फ जो एडिशनल पॉइंट मिले ना स्पेशली लाइक दिस पोलन्स आर रिच इन प्रोटीन्स इट वाज इंपॉर्टेंट पॉइंट ये हमारी महाराष्ट्र टेक्स्ट बुक में नहीं दिया है इट हैज गिवन इन से तो दिस इज जस्ट एन एग्जांपल बाकी हमारे टाइम पे जो टेक्स्ट बुक थी उसमें रिकॉम्बिनेंट टेक्नोलॉजी की काफी चीजें नहीं दी थी बट अभी तो वो भी कवर किए महाराष्ट्र की टेक्स्ट बुक काफी अच्छे से कवर किया सो गो थ्रू दोस टिपिकल क्वेश्चन हमेशा याद होने चाहिए टिपिकल क्वेश्चन मतलब कैसे एमसीक्यू कुछ भी नहीं आते ऐसे एमसीक्यू का नॉट फ्रेम ऐसे कुछ भी ब्ला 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 इसकी साइज बताओ ऐसे कुछ क्वेश्चन नहीं आते टेल मी द साइज ऑफ सो एंड सो नहीं टेल मी द साइज ऑफ न्यूट्रोफिल टेल मी द साइज ऑफ मैक्रोफिल ऐसे नहीं है बट आरबीसी किस इज इंपॉर्टेंट
RP size on an average 7.2 micron. This is DPI. You will not be asked size of macrophage, size of leukocytes. Ye sab nahi aata. But when it comes to RBC, it is DPI. So, कुछ पॉइंट्स हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है. फोकस ऑन दोस इंपॉर्टेंट पॉइंट्स टू क्रैक दैट एग्जाम. यू गॉट दैट थिंग. सारी चीज आपको याद रखनी नहीं है, सिर्फ जो इंपॉर्टेंट चीज है वो याद रखनी. और वो क्लासेस वाले हमारे बताए गए. और कोई क्वेश्चन है? आप ही के लिए देखो आया था दूसरे वॉइस में कोई और जो 11th 12th के बच्चे हैं याद रखना केमिकल रिएक्शन वन लाइन उसके लिए कंपाउंड का नाम लिखना है. ओके दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम योर बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू. और कुछ? So whenever I consult with different teachers, whenever I go to them, they used to say कि except NCERT refers this book, refers that book, there that will make you in a high level. So which book we have to refer except NCERT if we have completed with them? देखो this is a road. आपको इस पे जाना है, आपको इस पे जाना है. ओके क्या रोड है? योर स्पीड विल जस्ट बी 20 मीटर पर सेकेंड. कैन नॉट गो मोर. बट आई मेक दिस रोड स्मूथ. Now your speed limit is 1. समझ में क्या है? You are not supposed to read each and everything. सिर्फ गड्ढे भरो. सिर्फ गड्ढे भरने आपको. ओके? भले आपको कहा कि इतनी बड़ी टेक्स्ट बुक पढ़नी है, आपको पूरा नहीं पढ़ना उसमें से. आप देखो आपका वीक कंसेप्ट ये है, सिर्फ उतना ही उसमें से लेना है. Okay, no need to read each and everything. Just take your weak concepts and do that. अब मान लो क्लासेस में आपकी टेस्ट ली गई, उसमें आपका ये कॉन्सेप्ट रॉन्ग हुआ, just go and read that problem. That's all. Thank you, sir. Next. Anything else? हाँ, और ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप डॉक्टर. So that is an important thing. कि take care of your health. ऐसा लग रहा है मैं नीट का क्वेश्चन हूँ. डू टेक केयर ऑफ योर हेल्थ. क्योंकि जब भी मैं हेल्थ कैंप ऑर्गेनाइज करता हूँ स्कूल के लिए, आई फाइंड स्टूडेंट्स वेरी वीक. एंड बच्चे बोलते हैं हमें कुछ याद ही नहीं रहता. एंड मेजर कॉज इज एनीमिया और लेस आरबीसीज. दे डोंट ईट नाइसली. खजूर खाया करो, अच्छे फल खाया करो, अच्छा खाना खाओ. अगर खाना अच्छा नहीं होगा तो सुस्ती पन बिल्कुल आएगा. सो ईट मोर फ्रूट्स, गुड फ्रेश फूड खाओ, जंक फूड मत खाओ. सो दैट विल हेल्प यू आउट विद एवरीथिंग. यू ट्राई दिस थिंग. अगर आप फ्रेश खाना खाते हो, फ्रूट्स वगैरह खाते हो, अच्छे हेल्दी डाइट लेते हो, खजूर वगैरह लो, सुकून है, तो यू रिमेन फ्रेश, रिमेन मोर फ्रेश. ओके टी कॉफी जिनको आदत है वो लेना चाहिए. फ्रेश ओके. कुछ लोग बिना टी कॉफी के भी अच्छा कर लेते. सर आप कितने ऊंचे मुकाम पे पहुंचे तो उसके लिए कुछ रुकावट तो आई है जो आप हमसे प्रॉब्लम फेस करते हैं, आप एक्सप्लेन कीजिए. एग्जांपल देके एक्सप्लेन करता हूं. विल रिमेंबर दिस थ्रू आउट योर लाइफ, थ्रू आउट योर लाइफ. आई क्लियर है? अच्छा मुझे बताइए गाड़ी में ब्रेक क्यों होते हैं? और कोई और जवाब है इसके ऑपोज में? और
control. Control. Everybody is wrong. Brake का function होता है maximum speed तक जाने की. Say, oh. अगर ब्रेक नहीं होते तो आप एक्सीलेटर दबाते हैं. तो रुकावटों का काम होता है कि वो आपको मैक्सिमम स्पीड तक ले. तो जितनी ज्यादा आपकी स्टेटस आपको चाहिए रहेगा, जितना बड़ा आपका गोल रहेगा ना उतना बड़ा आपका ब्रेक होना चाहिए, होना ही चाहिए. उसके बगैर आप आते ही नहीं थे. अगर यूसुफ अलैहि सलाम कुएं में गिरते नहीं थे, कहां से वो मिस्र के वजीर बनते. यूसुफ अलैहि सलाम की वो इतनी भरी स्टोरी है, आंखों से पानी आ जाता है क्या है. लेकिन उनको कुएं में डाल दिया गया, उनके भाइयों ने मारा ही, वो उस फेज से गुजरे, उन्हें बेच दिया गया बतौर गुलाम. तो वो इतने मुश्किल से गुजरे, उसके बाद वो वहां तक पहुंचे, उन्हें जेल भेज दिया गया. एक नबी जो 11 साल तक जेल में रहे बिना किसी वजह के. तो जब भी आप, मेरा वाक्य तो कुछ नहीं है, वाक्य यूसुफ उससे अजीब है, कुरान में खुद अजीब कहा है उसे. तो इतनी सारी मशक्कतें तो आनी ही आनी है. लेकिन याद रखना, फइन्नमा उसरी युसरन, इन्नमा उसरी युसरा, ये कुरान का वादा है कि हर मुश्किली के बाद आसानी है, बेशक हर मुश्किली के बाद आसानी है. ओके, मुश्किल तो आएंगे, और कौन से मुश्किल, बहुत सारे हैं. फैमिलियर प्रॉब्लम आते रहते हैं, दोस्ती में प्रॉब्लम आते रहते हैं, टीचिंग में भी होता है कभी कभी, कुछ टीचर्स अच्छे नहीं होते, स्ट्रेस आता ही है, ये सब्जेक्ट हार्ड है, समझ में नहीं आ रहा, याद नहीं रहता. बट हमें उन सब से गो थ्रू करना ही पड़ता है. एवरी वन हैज टू गो थ्रू देम. ओके, ये सबके लिए प्रॉब्लम है. सो डोंट वरी अबाउट. ओके, बी लाइक अ स्पंज. ये पानी है, उसमें अगर पत्थर रखे ना तो वैसा का वैसा निकाला, तो वैसा का वैसा रखे. लेकिन इस पे अगर स्पंज रख दिया ना और निकाला ना, पूरा पानी लेके बाहर. स्टूडेंट हैज टू बी लाइक अ स्पंज. जब आप एक क्लास से बाहर आए तो आपको उसमें जितना पानी था ना वो बाहर लेके आना. ओके, एनीथिंग एल्स रिमेनिंग, एनी बॉयज विद एनी डाउट, एनी बॉय विद एनी डाउट. और डायग्राम्स की ज्यादा प्रैक्टिस करो. और कुछ बताना है? और कुछ पूछिए. टाइम टेबल शेड्यूल कैसे पढ़ना है? और कुछ, कल क्वेश्चन तैयार किया था आप लोगों ने, हमको ये क्वेश्चन की क्या हुआ. आई नो जनरल क्वेश्चंस वही होते हैं, सो आई हैव कवर्ड मोस्ट ऑफ देम. Take care of your health too when you are preparing. और एक final advice देता हूँ. Suppose you don't get it. So, suicide करने की कोई जरूरत नहीं. यह other branch, BDS है, okay, nursing है, DPTH है. DPTH is a very good emerging branch. You can take even those branches, okay? Allied sciences बहुत सारे हैं, BAMS है, BHMS है, biotech अलग है. So there are lots of other branches in which you can do that. उसके लिए मरने की कोई ज़रूरत नहीं. It should always be there. क्योंकि ये हम सुनते हैं काफी, कोटा में 12 लोगों ने सुसाइड किया. So you should know कि ये आखिरी चीज़ नहीं होती है. जिसमें कुछ बच्चे होते हैं बेचारे, उन्होंने ड्रॉप किया, एक साल में सिलेक्शन नहीं हुआ, दूसरी बार किया, तो ठीक है, लाइफ थोड़ी खत्म होगी. अल्लाह ने आपको किसी और चीज के लिए बनाया है, वर्क फॉर दैट, आप पहुंचोगे उस पर. और कुछ क्वेश्चन चाहते हो? कुछ क्वेश्चन निकाल के नहीं रखे थे क्या आप लोगों? जनरेशन ऑफ एंटीबॉडीज, एक्चुअली ना वो आपके बुक में ऐसा दिया है क्या? जनरेशन ऑफ एंटीबॉडीज, एंटीबॉडीज अ ह्यूज सेक्शन. इट स्टार्टेड विद पेनिसिलिन,
उसके बाद पेनिसिलिन ग्रुप ऑफ एंटीबायोटिक्स आई बहुत सारे ऐसे, उसके बाद टेट्रासाइक्लिन है ऑल दोस क्लोरामफेनिकोल ग्रुप एंटीबायोटिक्स आए, उसके बाद और आए अभी जो है मैक्रोलाइड्स ग्रुप ऑफ एंटीबायोटिक्स मैक्रोलाइड्स। अब इसमें सिफेलोस्पोरिन जो है ना, सिफेलोस्पोरिन साइक्लोसिरिन होता है, साइक्लोस्पोरिन साइक्लोसिरिन इज एंटीबायोटिक, साइक्लोस्पोरिन इज इम्यूनोमॉड्यूलेटर। सिफेलोस्पोरिन की जनरेशन होते हैं फर्स्ट जनरेशन सेकंड जनरेशन थर्ड फोर्थ एंड फिफ्थ भी आ गया उसमें जनरेशन। जनरेशन से मुराद यह है कि दे आर टू किल बैक्टीरिया राइट, दे आर टू किल बैक्टीरिया सो ग्रुप वन सपोज इट वॉज एक्टिंग अगेंस्ट दिस स्पेक्ट्रम ऑफ बैक्टीरिया, स्पेक्ट्रम होता है, ग्रुप टू इज एक्टिंग स्टिल लार्जर, ग्रुप थ्री उससे भी बड़ा स्पेक्ट्रम, ग्रुप फोर उससे बड़ा स्पेक्ट्रम कर रहे, ग्रुप फाइव इज सबसे उसका बाप रहे हो एंड इट विल बी दैट कॉस्टली। उसके एक जो वो आती है इट इज 5000 रुपीज एक डोज, इट इज दैट कॉस्ट। सिफ्टीपिप्रोल एंड सिफिपाइन हैज बीन न्यू ड्रग्स दैट कॉस्ट। जनरेशन जो वर्ड है ना वी यूज फॉर सिफेलोस्पोरिन एंड ये जो अपने फ्लोरोक्विनोलोन्स ग्रुप है उसमें भी वी यूज द वर्ड जनरेशन। तो ये क्लासेस ऑफ ड्रग, इट्स ऑल क्लासेस ऑफ ड्रग। कुछ एक गो में कुछ याद नहीं रहेंगे।